भैया वापस आना है, 2 घंटे से ही गोल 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 गोल। गुड मॉर्निंग में आए थे, गुड नाइट होने वाला है। गोल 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 गोल, किसी को डायरेक्शन नहीं मिल रहा है, सब भटक रहे हैं इधर उधर, उसमें से हम भी हैं। दोबारा वहाँ जाना है, तब से गोल गोल घूम के यहीं भटक रहे हैं। ये है, ये गोल गोल गोल।